अपना देहातों में अभी मजा आएगा ना भिड़ो। 80% से ज्यादा लोग मुर्गा रो आवाज सुनी का सवेरे सवेरे जागी जाए। रुको जरा सबर करो। लेकिन हमरा घरों में जब तक हमरा बेटी चोत दोगला रो आवाज सुनाई ना दे तब तक हमरो नींदे ना टूटे। तो यह तो बात अपना दोस्तों के बता लियो कि अपना घरों रो अलार्म रो रिंगटोन हम चेंज केना करबो। क्या बोला तूने? तो कल को तोरा घरों रो अलार्म रो रिंगटोन फिर भी सही जो। हमरा घरों में हमरो बापन जब तक पीठी दू फबड़ा ना दे तब तक हमरो नींदे ना टूटे। तो यह हिसाब से तो हमरे घरों रो अलार्म रो रिंगटोन सही। बात तो सही है। वैसा तो रोशनी रो घरों रो अलार्म में यह वाला रिंगटोन लागलो कि कमेंट में जरूर बताया।